animals and their young ones, right? So animals and their young ones का मैंने chapter ये जो chapter 3 है इसका part 1 और part 2 finish कर लिया था. So now I'm going to start part 3 of this chapter. So before start the topic, before start of this class, I need to revise what we have discussed in this class. So क्या क्या हमने discussion किया था? I hope all of you remember. फिर भी मैं और एक बार recall कर देते हैं हम लोग, okay? So क्या क्या हमने discussion किया था? That reproduction system, that means your chapter is animals and their young ones, मतलब animal और उनकी babies. So जो babies होते हैं, वो कोई process के द्वारा होते हैं, so that process is called reproduction system. So what is reproduction? In which process the living ones, living beings reproduce upon their baby? जो process के द्वारा living things या living organism their उनकी babies को burn करते हैं, babies उनके उनकी babies का birth होता है, उसको हम reproduction system बोलते हैं. That means living beings in that process the produce their young ones or babies. So that is called reproduction system. और क्या पढ़ा था हमने? आज का था reproduction system. Reproduction system के हिसाब से जो animals हैं, they are divided into two parts, two types. So what are the types? Some animals they lay eggs. कुछ animals होते हैं वो eggs देते हैं, उनको क्या बोला जाता है? Egg laying animals. And some other animals they directly give birth to their babies. कुछ animals होते हैं जो directly उनकी babies को birth करते हैं, वो लोग eggs नहीं देते. So there are two types of animals as the reproduction system. Reproduction system के हिसाब से animals को two types में divide किया हुआ है. Egg laying animals and some animals are that type animals which directly give birth their babies. Okay. So हमने first क्या start किया था? We have started egg laying animals. मतलब जो animals होते हैं जो eggs देते हैं और उसमें से उनकी babies आते हैं. So कौन से animals थे वो सब? Birds, fish, frog, butterfly, cockroach, snake, ऐसे ही थे मैंने जो बताया था. So हमने already क्या discussion कर लिया था? Birds discussion कर लिए थे. And structure of an egg, egg का structure कैसा होता है, egg के अंदर क्या क्या parts होते हैं, structure उसका egg का जो बनावटी होती है, egg का कैसे बना हुआ है, वो हमने discussion कर लिया था in the last class. और fish कैसे होता है, fish का जो egg होता है वो कैसे पानी में fish रहता है, तो उसका egg कैसा होता है, क्या होता है, वो हमने already discussion कर लिया था. So today I am going to start another type of egg laying animals and that is frog. Frog भी एक animal है जो eggs देता है, eggs से ही उसकी babies reproduce होते हैं. So today we will discuss that only. So listen to me carefully. अगर आपके पास book है just go through it, otherwise नहीं है तो just listen to me carefully, okay? So frogs, like fish, frogs also lay large number of eggs in the water. मैंने बताया था जो fish होते हैं वो पानी में रहते हैं, जो मछली होती है वो पानी में रहते हैं, और उनका जो eggs होता है वो कहाँ पे देते हैं? पानी में ही देंगे क्योंकि वो रहते हैं, उनका घर वहीं पे. तो वो कितने सारे कैसे होते हैं उनके eggs? उसके जो eggs होते हैं बहुत सारे at a time वो लोग eggs देते हैं. जो fish होता है वो एक साथ में बहुत सारे eggs देते हैं, उसमें से कुछ egg होते हैं जो babies में convert होते हैं और कुछ eggs होते हैं जो जिसको दूसरे animals बड़े बड़े large fish खा जाते हैं या कोई पानी का दूसरे जो animals होते हैं वो खा जाते हैं, है ना. इन द सेम वे लाइक फिश फ्रॉक्स ऑल्सो ले एग्स लार्ज नंबर ऑफ एग्स इन वाटर. पानी में ही ज़्यादातर फ्रॉक्स होते हैं वो पानी में रहते हैं, तो पानी में ही जो एग फिश फ्रॉक्स होता है वो पानी में ही अपने एग्स देते हैं. दीज एग्स अपियर एज लार्ज क्लस्टर्स ऑफ जेली लाइक सब्सटेंस नोन एज स्पॉन. दैट मीन्स जो फ्रॉग होते हैं एक साथ में बहुत बंचेस मतलब झुंड जैसे बहुत सारे एग्स, एक या दो नहीं बहुत सारे एग्स पानी में देते हैं, ठीक है. दीज एग्स अपियर एज लार्ज क्लस्टर्स, क्लस्टर्स मीन्स बहुत सारे झुंड जैसा, ठीक है, बहुत सारे एग्स बंचेस में पूरा इकट्ठा होके एक जगह पे वो लोग देते हैं. दीज एग्स अपियर एज लार्ज क्लस्टर्स ऑफ जेली लाइक सब्सटेंस नोन एज स्पॉन. तो उनकी जो एग्स होती है कैसे होती है? जेली जैसे होती है. आप लोगों को पता है जेली जान जो आप खाते हो, तो जेली जैसे लिक्विड सब्सटेंस होता है वैसे ही उनका जो एग्स होता है वो लोग पहले जो उनका एग्स आता है पानी में जो देते हैं उसका जो स्ट्रक्चर होता है जो फील दिखता जैसा फीलिंग होता है वैसे ही होता है. जेली लाइक सब्सटेंस मतलब जेली जैसा दिखता है और उसको हम क्या बोलते हैं? स्पॉन बोलते हैं. सो यहाँ पे मैंने लाइफ साइकिल ऑफ फ्रॉग जो है वो पहले क्या करता है, पहले उसकी एग्स कैसे होते हैं, फिर वो एग के बाद कौन से स्टेज में आता है, फिर उसके बाद
पहले का नियम उन्होंने जो एडल्ट टेबल में जो पेरेंट सर है जो एडल्ट फ्रॉग होता है पेरेंट फ्रॉग होता है वो पहले जो क्लस्टर में जो एक सेट है उसको हम क्या बोलते हैं स्पन। स्पन के बाद वो क्लियरली क्या होता है एम्ब्रियो। एम्ब्रियो मतलब उनकी स्पन जो होता है उनकी एग्स होती है एग्स के ही अंदर ही उनकी बेबी जब डेवलप्ड नहीं होता है बच्चे में वो कन्वर्ट नहीं होता है उसी का जो भ्रूण होता है वो स्पन के अंदर होता है। ठीक है मतलब जो बेबी है फ्रॉग का जो बेबी होती है कन्वर्ट नहीं होता बेबी जैसा दिखता नहीं है पर उसकी जो लाइफ होती है वो इसी स्पर्म में होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं एम्ब्रियोज होते हैं। ठीक है फिर वो एम्ब्रियोज जो होते हैं धीरे धीरे बड़े होने के बाद क्या बोलते हैं टैडपोल। टैडपोल मतलब जो फ्रॉग की जो बेबी होती है वो आपने देखा भी होगा शायद तो या नहीं भी देखे टीवी में आप लोग शायद देखे होंगे डिस्कवरी चैनल वगैरह में आता है ये सब चीज़ें। तो पहले जो एडल्ट फ्रॉग होते हैं मतलब जो पेरेंट्स फ्रॉग होते हैं स्पर्म के अंदर क्या होती है एम्ब्रियोस मतलब स्पर्म जो होती है उनकी एग्स होती है एग्स में क्या होता है उनका बेबी फ्रॉग होता है जो डेवलप नहीं होता है वो दिखता भी नहीं है बेबी फ्रॉग जैसे पर उसकी जो लाइफ होती है बेबी फ्रॉग की जो लाइफ होती है स्पर्म एम्ब्रियोस को स्पर्म में होता है। फिर एम्ब्रियोस के बाद धीरे धीरे बड़े होते हैं क्या होता है टैडपोल। टैडपोल मीन्स बेबी फ्रॉग बहुत छोटा होता है वो फ्रॉग जैसा नहीं दिखता है वो अलग उसका शेप जो होता है वो दिखता अलग है पर ये बेबी फ्रॉग उसको बोलते हैं टैडपोल। ओके देन नेक्स्ट इज टैडपोल्स लुक वेरी डिफरेंट फ्रॉम द एडल्ट फ्रॉग। आप लोगों ने सबने फ्रॉग देखे हो बहुत सारे फ्रॉग हमेशा रेनी सीजन में भी दिखता है ऐसे भी फ्रॉग्स दिखते हैं तो फ्रॉग का जो लुक होता है आपको सबको पता है कि फ्रॉग कैसा दिखता है तो जो टैडपोल होता है मीन्स जो बेबी फ्रॉग होता है उसका साइज और शेप और जो फ्रॉग होता है जो पेरेंट फ्रॉग होता है एडल्ट फ्रॉग होता है उन दोनों में बहुत डिफरेंस होता है मतलब ये अलग पूरा दिखता है और जो फ्रॉग होता है अलग दिखता है। ठीक है सो पेरिस्पोर देन एम्ब्रियोस देन टैडपोल मतलब बेबी फ्रॉग। टैडपोल जब बड़ा हो जाता है तो क्या बनता है यंग एडल्ट मतलब उससे थोड़ा बड़ा होकर फ्रॉग बनता है। टैडपोल जब बड़ा हो जाता है फ्रॉग बन जाता है। फिर फ्रॉग जब बड़ा हो जाता है मीन्स यंग एडल्ट मतलब फ्रॉग में कन्वर्ट तो हो जाता है पर छोटा बच्चा जैसे होता है ये पूरा बेबी है जो इन्फेंट जैसे बहुत बेबी बच्चा होता है वैसा फिर ये थोड़ा सा बड़ा होने के बाद यंग एडल्ट मतलब पूरा एडल्ट नहीं होता है पूरा बड़ा नहीं होता है थोड़ा सा बड़ा हो जाता है पर ये फ्रॉग जैसा ही दिखता है। फिर जब यंग एडल्ट फ्रॉग जो होता है वो जब बड़ा हो जाता है वो फिर क्या बन जाता है एडल्ट फ्रॉग बन जाता है मतलब बड़ा पूरा मैच्योर फ्रॉग बन जाता है। फिर उसके बाद फिर उसका जो रिप्रोडक्शन सिस्टम होता है फिर वो स्पर्म देता है स्पर्म एम्ब्रियो होता है स्पर्म में एम्ब्रियो होता है देन एम्ब्रियो कन्वर्ट होता है टैडपोल में। फिर टैडपोल जब बड़ा हो जाते हैं वो यंग एडल्ट फ्रॉग बनते हैं फिर यंग फ्रॉग जो होते हैं वो एडल्ट फ्रॉग बनते हैं। सो इनका लाइफ स्पैन कैसे है पहले एडल्ट फ्रॉग मतलब बड़ा फ्रॉग जो है पेरेंट फ्रॉग फिर उनका स्पर्म कैसा होता है जेली लाइक सब्सटेंस छोटे छोटे एग्स होते हैं जो पानी में रहते हैं फिर उसमें क्या होता है एम्ब्रियोस होता है मतलब भ्रूण होता है फ्रॉग का जो अंडर डेवलप होता है स्पर्म में रहता है बेबी फ्रॉग। फिर बेबी फ्रॉग जब बड़ा हो जाता है यंग फ्रॉग बन जाता है थोड़ा सा बड़ा होता है फिर यंग फ्रॉग जब बड़ा हो जाता है वो एडल्ट फ्रॉग में कन्वर्ट होता है। तो ऐसे ही इनका लाइफ साइकिल ऑफ फ्रॉग इसका लाइफ साइकिल जो है फ्रॉग का जो लाइफ साइकिल है ऐसे ही चलता रहता है। ओके सो नेक्स्ट इज टैडपोल्स लुक वेरी डिफरेंट फ्रॉम द एडल्ट फ्रॉग। मैंने बताया टैडपोल मतलब बेबी फ्रॉग जो होते हैं जो बेबी फ्रॉग होते हैं वो एडल्ट फ्रॉग से मतलब जो फ्रॉग हम लोग देखते हैं नॉर्मली जंप करते हैं बाहर आप लोगों ने देखा हो उससे टोटली डिफरेंटली दिखता है। टैडपोल एंड एडल्ट फ्रॉग लुक्स टोटली डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर। वो टैडपोल जब बड़ा होता है वो फ्रॉग में ही कन्वर्ट होता है पर उसका और इसका डिफरेंशिएशन बहुत ज़्यादा होता है। टैडपोल्स लुक वेरी डिफरेंट फ्रॉम एडल्ट फ्रॉग। द प्रोसेस ऑफ द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ यंग वन इनटू एन एडल्ट दैट लुक्स कंप्लीटली डिफरेंट एंड दैट सिस्टम इज कॉल्ड मेटामॉर्फोसिस। जो मैंने जब कीवर्ड्स लिखा था तभी मैंने मेटामॉर्फोसिस का मीनिंग भी आपको बताया था। सो क्या होता है फिर से सुनो। द प्रोसेस ऑफ द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ए यंग वन इनटू एन एडल्ट दैट लुक्स कंप्लीटली डिफरेंट इज कॉल्ड मेटामॉर्फोसिस। सो मेटामॉर्फोसिस मीन्स मैंने बताया पहले स्पॉन आता है स्पॉन में एम्ब्रियो होता है एम्ब्रियो से टैडपोल होता है टैडपोल से यंग फ्रॉग होता है यंग फ्रॉग से फिर एडल्ट फ्रॉग मैच्योर हो जाता है उसमें से जो प्रोसेस उसमें से वो दोनों
एडल्ट फ्रॉग जो होते हैं, इट लुक्स डिफरेंट, मतलब इस इनकी लुक जो बेबी का, बेबी फ्रॉग का लुक और एडल्ट फ्रॉग का लुक होता है पूरा डिफरेंट होता है, अलग अलग दिखते हैं वो, तो इसको हम बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस. ओके, सो लिसन अगेन, द प्रोसेस ऑफ द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ए यंग वन इनटू एन एडल्ट दैट लुक्स कंप्लीटली डिफरेंट इज कॉल्ड मेटामॉर्फोसिस. मींस बेबी फ्रॉग और एडल्ट फ्रॉग जो होते हैं वही सेम बेबी फ्रॉग बड़ा होकर एडल्ट फ्रॉग बनता है, पर दे लुक डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, सो दैट सिस्टम इज कॉल्ड मेटामॉर्फोसिस. ओके, जो अलग अलग दिखते हैं, पूरा अलग दिखते हैं एक दूसरे से, उसको मेटामॉर्फोसिस बोलते हैं. आफ्टर अंडरगोइंग मेटामॉर्फोसिस द टैडपोल बिकम्स एन एडल्ट फ्रॉग. मैंने बोला अभी कि टैडपोल ही बड़ा होगी, जो टैडपोल बेबी फ्रॉग वो ही बड़ा होगी, फ्रॉग बनते हैं, पर दे लुक डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. इनकी लुक, इनकी जो चेहरा होता है, मतलब चेहरा मीन्स ये जैसे दिखते हैं और एडल्ट फ्रॉग जैसे दिखते हैं, टोटली डिफरेंट दिखते हैं, उसको हम मेटामॉर्फोसिस बोलते हैं. पर वही सेम टैडपोल जो होते हैं वो बड़ा होकर क्या कन्वर्ट हो जाते हैं, एडल्ट फ्रॉग में कन्वर्ट हो जाते हैं. ओके, सो दिस इज द लाइफ साइकिल ऑफ अ फ्रॉग, मतलब फ्रॉग का एक कैसे आया, एक कैसे फिर प्रोसीजर के बाद कैसे टैडपोल बना, टैडपोल कैसे फिर एडल्ट फ्रॉग बना. सो दिस दैट इज द लाइफ साइकिल ऑफ ए फ्रॉग. अंडरस्टूड? सो मैंने अभी क्या कराया है, फ्रॉग का जो लाइफ साइकिल है, हमारा चैप्टर क्या है, एनिमल्स अंडर यंग वंस, सो डिफरेंट एनिमल्स सब डिफरेंट यंग वंस डिफरेंट बेबीज, और सबका अलग अलग प्रोसेस होता है. कुछ एनिमल्स होते हैं जो एक से ही उनका बेबीज आते हैं, और कुछ एनिमल्स होते हैं दे डायरेक्टली गिव बर्थ टू देयर बेबीज. अभी हम सिर्फ एग लेइंग एनिमल्स डिस्कशन कर रहे हैं एंड फ्रॉग इज वन ऑफ देम. सो फ्रॉग का जो लाइफ साइकिल है मैंने डिस्कशन किया, दैट फिर से बोल रही हूँ, फर्स्ट एडल्ट, देन स्पर्म, देन स्पर्म में एम्ब्रियो होता है, देन एम्ब्रियो जो क्रोन होता है उसमें टैडपोल होता है, टैडपोल बड़ा होके यंग फ्रॉग बनता है, यंग फ्रॉग बड़ा होके क्या होता है, एडल्ट फ्रॉग. ओके, एंड मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, जब कोई टैडपोल बड़ा होके यंग एडल्ट फ्रॉग बन जाता है, उनकी लुक जो होती है टोटल डिफरेंट होता है. सो दिस सिस्टम इज कॉल्ड मेटामॉर्फोसिस. अंडरस्टूड? ओके, सो आज हमने ये डिस्कशन किया, आई होप ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड. सो इन द नेक्स्ट क्लास, द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द चैप्टर विल